मेरे पास मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस में अक्सर लोग इस तरह के आते हैं जो कि जिनको फुट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, जिसको हम जनरली लोग हर एक चीज़ को प्लांटर फेशियाइटिस के ज़ुमरे में ले आते हैं। ऐसा नहीं होता, समटाइम्स कुछ ऐसा भी होता है कि अगर ये दिखाइएगा आप अगर इधर, तो ये जो पाँव का ये वाला जो हिस्सा है, इसकी इधर जो बोन है, इसके अंदर समटाइम्स एक आपकी जो है ना ओवर ग्रोथ हो जाती है, जिसकी वजह से पेन ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है। चूँकि ज़्यादातर जो लोग हैं वो मेरे पास एडजस्टमेंट्स के लिए भी आ रहे होते हैं, सो इसमें भी एक क्रैक हम करेंगे और उससे इनका जो पाँव का दर्द है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है।